आप सभी को होली की धेर सारी शुक्त कामना है मेरी तरफ से तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा टिप्स लेके आई हूँ जिससे आप फेस्टिबल पे अपने फेस को अच्छी तरीके से कहर कर सकते हैं साथ ही साथ जो भी प्राब्लम आपके फेस पे आएगी वो जड़ से इस जो टिप्स से खतम हो जाएगी तो होली मेरा बहुत फेवरिट फेस्टिबल है आपका भी होगा ही और कलर चुड़ाने में आपको प्राबलम होती है तो मैं टिप्स लेके आए हूँ तो चलिए बताती कौन-कौन सा टिप्स है टिप्स नंबर वन बेसन में निमबो और इस पर लगा ले टिप नंबर दो खीरे कारस निकालकर उसमें थोड़ा सा गुलाब चर और एक चमच सिरका मिक्स करने अब इस अच्छी तरीके से मिलाकर पेस्ट तयार करें और चेहरे को इससे साफ करें आपके चेहरे पर लगे सारे दाग दब्बे दूर हो जाएंगे औ और आपकी तचा खिली खिली नजर आएगी टिप नंबर 3 मूली कारस निकालके इसमें थोड़ा सा दूधव बेसन या मैदा मिलाकर पेस्ट पर और इससे चेहरे पर कुछ देर तक लगाएं रखने के बाद चेहरा साफ कर ले ऐसा करने से भी चेहरा साफ हो जाता है और चेहरे पर लगाएं अब स्पंच से हलके हाथों से रगड़ कर चेहरा को धोले और 15-20 में बाद सामुल लगा कर चेहरे को धोएं आपके तजा पर लगा रंग उदर जाएगा और तजा खिली के लिए नजर आएगी टिप नंबर 5 जोंका आटा वा बादाम का तेल मिलाकर म अब इस मिश्रक और तचा पर लगा कर रंग को शाप करें या इस क्रेब की तरह भी कार करेगा और रंग छुडाने पर भी मदद करेगा तो यह सब टिप्स आपके लिए बहुत जादा खाश है तो इन सब को शेर भी कीजिए और साथ-साथ आप अपने फेस पर भी जाएगी तो होली की आपको सब को धेर साथ सुपकार ना है है पी होली